वालेकुम होंगे जी आप सब दोस्तों का। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, जैसे कि हम बिल्कुल ठीक ठाक उम्मीद के बाद आज पहले दिन काम पर आए हुए हैं। देखिए काम कर रहे हैं। आज ईद के बाद हमारा पहला दिन है। अभी कर्फ्यू का टाइम भी चेंज हो चुका है। अभी सुबह 6 बजे से पिछले टाइम 3 बजे का हो चुका है। 3 बजे से पहले हम घर वापस चले जा सकते हैं। उसके बाद फिर ट्रेनिंग है। आज हम ये काम कर रहे हैं स्टील का, ये 16 मिली स्टील और 8 मिली के रिंग डाल रहे हैं। इतना बड़ा बीम है क्योंकि ये बिल्डिंग का मालिक अच्छा स्टील डलवा रहा है। डालो भैया डालो, मुश्किल नहीं, डालो ऐसे डालो। जब कहीं प्रॉब्लम होगा तो मैं पकड़ेगा। नहीं नहीं नहीं, बैक थोड़ा बैक। आज तो मैं सेफ्टी भी नहीं पहन के आया, सुबह जल्दी से आ गया। ठीक है, दूसरा बस जाएगा, मुश्किल नहीं, मैं पकड़ लेगा। बाद में जो ना जाएगा बस सामने। हाँ इधर से, हाँ आने दो सही है। अभी दूसरे आदमी क्या कर रहे हैं जी, आपको दिखाते हैं। हम ऐसे काम करते हैं इधर जी। देखिए उधर तो वैसे सिर्फ 4 सूत्र का बीम स्टील डालते हैं छत के अंदर और वहाँ तक, लेकिन इधर 16 मिली और इधर 14 मिली डलवा रहे हैं लोग। तो ज़्यादातर तो 12 मिली डलवा देते हैं, लेकिन इधर 14 मिली डाल रहे हैं। ये बंगाली भाई हैं हमारे, ये काम कर रहे हैं। देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छा है। ये अभी नया आया, 3-4 महीने हो गए नया आया लड़का बांग्लादेश। ये भी देखें, मेरा जो भी भाई पाकिस्तान से, बांग्लादेश, इंडिया से आए वो उधर काम सीख के आए। इधर आके काम सीखने का बहुत मुश्किल है, काम अभी नहीं होएगा, बहुत खर्चा है। इधर कारीगर होगा तो उसका पैसा भी ज़्यादा मिलेगा। इधर बांधने वाला है, ये रेडी कर दिया है, निशान लगाया हुआ पे हर स्टील के ऊपर, ताकि नए आदमी को पता चल जाए कैसे बांधना है, किधर बांधना है। ये ओपन जगह है, इसका ओपन जगह। और ये इसका बाथरूम, ये सामने मगसला, उस सीढ़ी के साथ बाथरूम। ये इनकी ज़बान मेरे को मालूम नहीं है। ये 4 बांग्लादेशी और एक पाकिस्तानी फंस गए इनके अंदर। पैसा लेके जाओ, हाँ पैसा लेके जाओ। मुझे इनकी भाषा नहीं आता। हाँ आने दो, मुश्किल नहीं, आने दो। ओके जी, उम्मीद करता हूँ हमारी वीडियो आपको अच्छी लगेगी। साथ साथ हम काम कर रहे हैं और साथ साथ वीडियो भी बना रहे हैं। ओके आने दो ठीक है। दूसरा ये देखिए, वो दस्ताने पहने हुए हैं, बहुत स्टील गर्म है, इस वजह से इन लोगों ने दस्ताने भी पहन रखे हैं। कि आज तो अल्हम्दुलिल्लाह हवा चल रही है, थोड़ा गर्मी कमती है आज। लेकिन आजकल हम आधा दिन काम करेंगे और 1 बजे 1:30 बजे चले जाएंगे घर वापस। आज हम काफ़ी दूर आए हुए हैं काम करने के लिए। अकेला आदमी भाई। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी।
अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम।